मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को बेल आइकन की घंटी बजा के मेरे अच्छे दोस्त, अच्छे मित्र बने। हेलो दोस्तों, मेरे सबसे पहले सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। कैसे हैं मेरे दोस्तों, मेरे जिगर के छल्लो। मैं फ्रंट लोड का वादा किया था, आपको वीडियो में सेंड करूंगा। ये फ्रंट लोड की आपको पूरी डिटेल दे बता रहा हूं, जिसमें आपने हर चीज़ की रिपेयरिंग की पूरी डिटेल बता रहा हूं। ये क्योंकि मेरे कुछ दिनों में मैं अपनी फैमिली प्रॉब्लम से बिजी था, तो मेरे को टारगेट दिया है यूट्यूब वालों ने कि मेरे को अभी 10 दिन के अंदर 26 वीडियो डालनी पड़ेगी। तो मैं वीडियो हर डे डालता रहूँगा, और मेरे चैनल से आप जुड़े रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो फ्रंट लोड रिपेयरिंग की डिटेल है, जो हर बारे में। फ्रंट लोड खोलने के लिए, ऊपर का टॉप खोलने के लिए पीछे 2 पेच लगे होते हैं, उसको खोल लीजिए, लूज़ कर लीजिए और हल्का सा पीछे करेंगे, इसके ऊपर का टॉप खुल जाएगा। अब गैस्केट खोलने के लिए इसके अब नीचे के 2 पेच लगे होंगे, जो इसके जो सस्पेंशन की आगे की बॉडी को खोलते हैं, जो जिसमें फ़ैन लगा होता है, इसमें आगे का टॉप लगा हुआ है। तो उसको नीचे की बॉडी को 2 पेज खोल के, और गैस्केट की जो मेन जो ऊपर एक स्प्रिंग सा एक रिंग लगा होता है, ये सस्पेंशन रिंग होता है, जो इस गैस्केट को इधर उधर हिलने से तरीके से बचाता है। ये गैस्केट देखो जी लूज़ हो गई हैं। ये लॉक के 2 पेज मैं खोल देता हूँ, जिससे हमारे गैस्केट का लॉक खुल जाएगा और आगे का कवर खुल जाएगा। आगे कवर खोलने से ऊपर का जहाँ पे सर्फ डलता है उसको भी बाहर निकाल लें, उसमें से 2 पेच लगे होते हैं, उसको भी निकाल लें। ये लॉक सिस्टम है, हल्का सा आगे पुश करेंगे, ये निकल आएगा। और जो मेन है, इससे पीछे जो कनेक्टर्स हैं उसको साथ को निकाल लें, एक कनेक्टर को लूज़ करके अलग कर लें, जिससे आपकी ये आगे का पैनल खुल गया। और 2 पेच इसके नीचे लगे होंगे, जैसे ही आप आगे की पीछे भी खोलेंगे, ये पेच आगे के खुलेंगे, तो इसका जो आगे का फ्रंट का कवर होता है सारा, ये सारा खुल जाएगा। इसको मैं पहले आपका सर्व का ये इंस्ट्रक्शन को खोल देता हूँ, जिसमें हमारे आगे कवर को निकालने के लिए दिक्कत ना हो। ये लूज़ है, ये लॉक बस 2 पेजों पे लगा होता है। ये सर्फ का जो वाटर लेवल के साथ अटैच होता है, ये लूज़ हो गया है। हल्का से कवर को हम हल्का सा ऊपर करेंगे, जिसमें कनेक्टर होते हैं, ये सारा लूज़ हो जाएगा और आपका आगे का कवर खुल जाएगा। और खोलते ही एक और सस्पेंशन स्प्रिंग लगा होता है गैस्केट को बचाने के लिए। गैस्केट जब इधर उधर हिलती है तो फटे ना, इसलिए सेफ्टी के लिए लगा होता है। तो आप जो अगर गैस्केट फटी है, तो नॉर्मली ऐसे ही तरीके से आपकी गैस्केट बाहर आ जाएगी, और दूसरी लगा के जैसे आपने उतारी थी, आप वैसे ही इसके ऊपर चढ़ा देंगे, जो आपकी गैस्केट को वैसे ही जैसे पोजीशन में था वैसे ले आएगा, और आपकी गैस्केट पूरी कवर हो जाएगी। और जैसे ही आपने आगे का कवर उतारा था, वैसे ही गैस्केट का कवर लगाएंगे, तो आपका पूरी बॉडी एकदम गैस्केट फिट हो जाएगी। हाँ भाइयों, अब इस ड्रेन खोलते हैं। ड्रेन में अगर वाइस कभी कचरा आ जाता है, ये आप देख रहे हैं कि इसमें एक जो हमारी जो पंप होता है उसके अंदर जो पानी फेंकता है, ये स्प्रिंग है, इसको हमने खोल दिया है, क्योंकि इसमें एक जो होता है सेफ्टी के लिए होता है, जो पानी के अंदर इसके अंदर एक पॉइंट भी लगा हुआ है, दूसरा एक इसके बॉडी के साथ अटैच होता है, जहाँ से हम पानी इसके अंदर आता है, जो वॉश के थ्रू जो निकलता है। इसका भी कनेक्टर को आप खोल लें, जिससे आपकी जो स्लीप एक गैस्केट टाइप का आपका ये है, जो आपके जो ये अलग हो जाएगा बॉडी से। तो आप देखिए, ये हमारा जो अलग हो गया है ये बॉडी से। तो आपने इसकी बॉडी को अलग ड्रेन खोलने के लिए तो इसको खोलना ज़रूरी है, अदरवाइज़ कोई कचरा फंस जाता है। तो इसके अंदर एक सेफ्टी के लिए एक प्लास्टिक की क्यूब्स लगी होती है, वो आपको मैं निकाल के दिखाता हूँ, जो आपको आसानी से पता लग जाएगा। ये इसलिए लगी होती है क्योंकि मोटर के अंदर ना चली जाए कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको कोई दिक्कत दे, मोटर को कोई गैस्केट को काट दे, या प्लास्टिक के पार्ट्स को डैमेज करे। इसलिए इसमें एक प्लास्टिक की कैप कप बना होता है, जिसमें हमारे जो कचरे हैं वो नहीं जाता। वो कचरे को सेफ्टी के लिए बना होता है। ये थोड़ा सा बीच में फंसा होता है, इसको आपको निकालना होता है। इसको आप जैसे ही इसकी अलग करोगे, तो
आपको पता लग जाएगा। वो उसमें दबाएंगे तो उसमें आपको पता लगेगा किस जगह आ है, तो आप इसको धीरे धीरे खिसका के आप ऊपर ले आएंगे तो आपका जो पॉइंट है वो बाहर निकल आएगा। ऐसा होता है ये। और इसमें आप जैसे ही नीचे मारेंगे इसके अंदर सारा कचरा होता है, ये इसमें ही फंस जाता है और यही इसको बचाने का काम करता है, जो इसके अंदर कोई पार्ट्स ना चला जाए। तो मोटर खोलने के लिए एक और कनेक्टर है, उसको हम लूज़ कर लेते हैं। और ये जो पाइप है ये वाटर लेवल के साथ होता है, जो आउटलेट को जाता है, तो हम इसको अलग कर देते हैं। तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि किसी चीज़ के साथ ज़बरदस्ती नहीं करनी। तो इसके साथ 2 पेच लगे होते हैं बॉडी के साथ, इसके साथ इसको थामे रखने के लिए ये पेच हम इसको खोल देंगे, जिससे हमारा पंप बाहर आ जाएगा। ये पेच हमने पूरे खोलने हैं। 2 पेच लगे होते हैं इसमें, जो एक वॉशर के थ्रू होता है कि हमारे लूज़ करता है। तो ये बाहर आ गया तो इसमें 1-2 कनेक्टर लगे होंगे, तो इसको आपने खोल देने हैं, जिसके आपका पंप लूज़ हो जाएगा और बाहर आ जाएगा। तो आप इसमें इतना कचरा होता है, तो आप जब कचरा होता है तो इसको आप खोल भी सकते हैं। तो इसके आगे से खोलने के लिए तो आपको इतना ध्यान देना है कि इसके अंदर जो रिकॉर्डिंग है, ये प्लास्टिक है सारा जो उसको बचाता है, ये पूरा प्लास्टिक का फाइबर बना होता है। ये इसके जो पेच हैं, इससे आप पेच खोलेंगे तो हमारे जो ड्रम है इसके अंदर जो कचरा नहीं जाएगा। तो इसको हमने पूरी पेज को खोलना है। हम ये खोल के उसको अंदर कचरा देख लें, अगर कोई कचरा नहीं है तो ठीक है, अदरवाइज लगा उसको हटा दें और प्लास्टिक को अच्छी तरह चेक कर लें और दोबारा ही उस पेज वहाँ पर लगा दें और दोबारा ही लूज़ जितना था वो उसको वैसे ही कनेक्ट कर दें। पूरा प्रॉब्लम आपकी ये सॉल्व हो जाएगी। जो आपकी ड्रेन में कचरा होगा ये वैसे ही आपने टाइट कर देने हैं, तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और वही ये पार्ट्स आप दोबारा इसमें लगा दें और आपकी मोटर एकदम वर्किंग हो जाएगी। आपकी मोटर एकदम वर्किंग कंडीशन में बन गई है, पूरी को साफ़ कर दिया। ये आप मोटर दोबारा फिट कर सकते हैं। अब दोस्तों हम इसकी वॉश मोटर को खोलते हैं और वॉश खोलने के लिए सबसे पहले हम अपने रिंग को लूज़ कर लेते हैं, जिसमें हमारी बेल्ट बनी होती है। मैंने गैस्केट लगा रखी है, इसलिए लगा रखी है क्योंकि हमारी जो ये होती है इसकी तो सस्पेंशन ठीक रहे, एकदम अनबैलेंस करके ना उतरे, एकदम सीधी करके निकल आई। अब ये पूरी पुल्ली बाहर आ गई है और इसकी गैस्केट आप उतार दें और उतार के इसको पुल्ली को अलग कर लें। और मोटर के 2 नट लगे होते हैं, इसको जो बॉडी के आगे अटैच होते हैं, ये सारे आराम से इस पेज के थ्रू होते हैं, नट के थ्रू होते हैं। इस बोल्ट को खोल लें और पीछे आप बस बोल्ट खोलने के बाद इसके आप पीछे एक कनेक्टर लगा हुआ है, कनेक्टर को आप खोल लेंगे, जिससे आपकी मोटर को अलग हो जाएगी। और इसमें एक पीछे की तरफ एक कनेक्टर लगा हुआ है, उसको भी खोल लें और जिसमें आपकी मोटर अलग हो जाएगी, जिसको आपको ऐसे रिपेयर कर सकते हैं। अब दोस्तों हम इसकी वॉश मोटर को अगर आप चेक करनी है तो अब कैसे चेक कर सकते हैं। ये एक हमारी प्लस की है, एक माइनस की है, मगर न्यूट्रल फेस की है। ये आपको पता होना चाहिए कि इसका कनेक्टर के अंदर ये बाईपास के लिए हमारी जो स्मॉल केबल्स हैं हमने दोनों तरफ थिम्बर लगा रखे हैं। इसके आपको इतना ध्यान लगा है कि ये 4 पॉइंट से बने हुए हैं, जो हमारे 8 पॉइंट होते हैं। इससे आप चौथे नंबर पे आपने हमारी जो मेन प्लस की लगानी है, जो हमारा फेस देना है इसके अंदर, जो एक न्यूट्रल है। इसके साथ आपने इसकी नीचे से जो 6 नंबर तक होती है, जो मेन जो हमारी ब्राउन कलर है की वायर्स है, जिससे हमने न्यूट्रल देना है। अब इसको बाईपास कर रहे हैं हम, न्यूट्रल से सीधा कैपेसिटर के थ्रू इसको बाईपास करना है। तो आप इसने बाईपास करना है, ये आप देख लें कनेक्टर कैसे लगा रखे हैं। ये अर्थिंग जो मेन पॉइंट होता है कि अर्थिंग हमने लगानी है। कभी बार कोई दिक्कत हो जाती है तो हमारा एमसीबी ट्रिप कर जाए, तो हम अब इसकी स्टार्टिंग करते हैं। ये आप पॉइंट्स देख लीजिए, जो पीछे की तरफ है, जो बाईपास करने हैं।
ये मेन जो पॉइंट्स है, ये हमारे जो फेज़ है जो हमारे मोटर की जो रोटर के थ्रू जा रहा है, एक ब्राउन तार जो हमारी है न्यूट्रल के थ्रू सीधा फेज कैपेसिटर के थ्रू हमारा जो लूप बना हुआ है उसके थ्रू जा रहा है। और बाईपास के लिए हमारी जो वायर्स हैं, हमने कैपेसिटर को भी हमने सफाई बाईपास कर दिया है, हमने उसके कैपेसिटर को भी देख लिया था। अब हम इसको अब चालू करेंगे, जिसमें आपको पता लगेगा इसकी वायरिंग में अगर वाइज कोई दिक्कत आपको लगती है तो अब मैं आपको दोबारा उसमें वायरिंग समझा दूंगा। तो अब मैं टेस्टिंग करता हूँ। Yeah.